संभाल कर चलो, देख कर चलो। यार भाई, की आवाज आ रही है यार कहीं से। भाई कहाँ से आवाज आ रही है? यार यहीं से आवाज आ रही है, जो एकदम घना घना दिख रहा है जंगल, वहीं वहीं से आ रही है आवाज। यार भाई, हाँ भाई, चल देखते हैं यार। चलो यार, चल देखते हैं, चलो उसको देख। किस तरफ से रास्ता है यार वहाँ जाने का? भाई थोड़ा लंबा है यार। अरे आवाज यहीं से आ रही है यार। हाँ, चलो देखते हैं। भाई आराम से, आराम से भाई, आराम से। अरे यार, तुम लोग मिल गए? कहाँ चले गए थे अभी यार? मैं तुम लोग को ढूंढ रहा था भाई, क्या हो गया था? कहाँ गए थे बताओ? यार तू कहाँ चला गया था भाई? अरे यार मैं यार भटक गया था रास्ते में यार। यार मैं पहले से डरा हुआ हूँ, यहाँ से आवाज आ रही है। कौन सी आवाज आ रही थी? यहाँ पायल की आवाज आ रही थी, यहाँ से। पायल की आवाज इधर से आ रही थी? हाँ वहीं से आ रही थी जहाँ से वो निकला है। कहीं तू ही तो नहीं था? मुझे डराने के लिए पायल की आवाज सुना रहा था, बजा रहा था। अरे यार तू पागल है यार, मैं अच्छा, क्यों चल ठीक है, पायल ऊपर आ। बजाऊंगा यार? ठीक, पहले मुझे बताता हूँ यार, मैं क्यों पायल बजाऊंगा यार? तुम लोग भी ना क्या बात करते हो? अरे भाई उससे बात कर रहे हो, मुझे भी ऊपर लो ना। चल ठीक है, आ जा। आजा आजा, अच्छा आजा तू, आजा। अब तीनों साथ हो गए ना। हाँ भाई, अब हाँ। टेंशन नहीं है। डरने की बात नहीं है। अब उसको हम लोग पता लगाएंगे कैसे, कहाँ से आवाज आ रही है। हाँ भाई, सही बात। तुम लोग सच बोल रहे हो, आवाज आ रही थी ना? यार हमको बहुत देर से आवाज सुनाई दे रहा है, इसको पता नहीं, लेकिन मुझे तो सुनाई दे रहा भाई। चलो तब देखते हैं, चलो आगे आगे चलो। इधर इधर से चलो ना, नीचे से। इधर इधर रास्ता काफी खराब है ना, इधर से चलो। लगता है काफी बड़ा है यार। क्या कूदा है? क्या क्या कुछ गिरा ना? कुछ क्या यार कुछ सुनाई दिया यार। कुछ कुछ तो गिरा, कुछ गिरा है। क्या था क्या था? इधर इधर से था। अरे भाई देखो, देख लो। क्या है यार? ये यार कुछ गिरा है। अरे कहाँ गया यार? आगे देख, आगे देख। अरे भाई देखो भाई, देखो ये क्या गिरा? मुझे पता नहीं लग रहा भाई, क्या है वो? पहले पायल की आवाज, उसके बाद पीछा कर रही लगता हमें। वो देख, ओ अरे ये तो डायन लग रही है। हाँ, यही तो लग रही, यही तो आवाज यहीं से आ रही है। चल भाग जल्दी, भाग बाहर निकल, भाग।
भाई रास्ता है। किधर से रास्ता है? रास्ता किधर है? किधर है रास्ता? समझ में नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा। अरे यार भाग वहां से। उधर कहाँ जा रहा है? पागल है क्या? अरे तुम लोग मुझे भी लेकर चलो, लेकर चलो, मुझे लेकर चलो, लेकर चलो।